السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال أيضا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. معزز ناظرين ومشاهدين ودینی و ملی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں، منہج سلف کا تعارف اور اس کے وصول، اس موضوع پر اس سے پہلے دو نششت آپ لوگوں کے سامنے ہو چکی ہے. پہلی نششت میں، پہلے درس میں میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کیا تھا کہ منہج کیا ہے، سلف کا معنی اور مطلب کیا ہے. دوسرے درس میں میں نے یہ بات آپ لوگوں کے سامنے بیان کی تھی کہ منہج سلف ہی کیوں، اور تقریباً 10 اسباب اور 10 اہم باتیں اس کے تعلق سے میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کی تھی کہ آخر منہج سلف ہی کیوں. کتاب و سنت کے حوالے سے، علماء کے اقوال کی روشنی میں یہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے بڑی تفصیل سے یہ بات رکھی تھی کہ منہج سلف ہی کیوں آخر ضروری ہے. آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے منہج سلف کی وصول. وصول کا مطلب ہے بنیادی باتیں اور بنیادی ضابطے، اہم ترین باتیں، یہ وصول کا معنی اور مطلب ہوتا ہے. لہذا آج سے انشاءاللہ جو ہمارے موضوع کا دوسرا حصہ ہے کہ منہج سلف کے وصول کیا ہیں، انشاءاللہ ان وصول کو، جو اہم وصول ہیں، بنیادی باتیں ہیں، بنیادی ضابطے ہیں، ان کو کتاب و سنت کی روشنی میں اور سلف صالحین کے اقوال کی روشنی میں انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے ان اہم اصولوں کو بیان کرنے کی توفیق دے، اور سننے کے بعد آپ لوگوں سے پہلے اللہ تعالیٰ مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور پھر سارے مسلمانوں کو اور جو بھی ہمارے درس کو سن رہے ہیں، سماعت فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائے اور ان سب کی حاضری کو اور ان کے اس شرکت کو قبول فرمائے اور جنت میں داخلے کا ذریعہ اور سبب بنائے. آمین رب العالمین. سب سے پہلا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی خالص توحید کی طرف لوگوں کو دعوت دینا، یہ سب سے پہلا اصول ہے. اللہ رب العالمین نے جتنے بھی نبی اور رسول بھیجے دنیا کے اندر، سب کے دنیا میں آنے کا مقصد یہی تھا، یا بڑا مقصد یہ تھا. اللہ فرماتا ہے کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، ہم نے ہر امت میں، ہر قوم میں رسول بھیجے، ان اعبدوا اللہ، کہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلاؤ، وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور طاغوت کی عبادت سے بچو. طاغوت اللہ کے علاوہ جن کی بھی عبادت کی جائے وہ طاغوت ہے. غیر اللہ کی عبادت کرنا یہ کیا ہے؟ اس سے لوگوں کو روکنا، اس سے لوگوں کو ڈرانا. تو اس مقصد کے لیے اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر نبیوں رسولوں کو بھیجا. اس طریقے سے اللہ رب العالمین کے ارشاد ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ، کہ ہم نے آپ سے پہلے
जितने भी रसूल भेजे थे, जितने भी नबी भेजे, हमने उनकी तरफ यही वही की थी कि हमारे अलावा तुम्हारा कोई माबूद बरहक नहीं है, तुम लोग मेरी ही इबादत करो, मेरे अलावा तुम्हारा कोई माबूद बरहक नहीं, कोई ऐसी ज़ात नहीं जो तुम्हारी इबादतों का हकीकी मुस्तहिक हो मेरी ज़ात के अलावा, लिहाजा तुम सब के सब मेरी इबादत करो। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी के बारे में फरमाया कि आपसे पहले जितने भी नबी हमने भेजे सबको हमने यही वही की थी और इसी बात का हुक्म दिया था। सब ने यही कहा उबदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरु, खालिस अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा तुम्हारा कोई माबूद हकीकी नहीं है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सफा पहाड़ी पर चढ़ करके जो कुरैश के सामने सबके सामने दावत पेश की थी वही थी और यही कहा था कि कुलू ला इलाहा इल्ला तफलहु, ला इलाहा इल्ला कह लो कामयाब हो जाओगे, दुनिया के अंदर भी कामयाबी मिलेगी और आखिरत के अंदर भी तुम्हें कामयाबी मिलेगी। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी और आपसे पहले जितने भी नबी और रसूल आए सब ने इसी की दावत दी तौहीद की, क्योंकि ये बुनियाद है, ये असास है। और तौहीद का मतलब ये है कि खालिस अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाना, सिर्फ उसकी इबादत करना, उसकी इबादत में किसी को शरीक ना करना, ये तौहीद कहलाता है। तौहीद जो जिसके माने बगैर इंसान के लिए निजात नहीं है वो तौहीद खालिस, तौहीद उलूहियत और तौहीद इबादत। अल्लाह पर ईमान लाना, सिर्फ अल्लाह को अपना रब मानना, अल्लाह को खालिक और मालिक मानना, ये भी तौहीद है। लेकिन ये ऐसी तौहीद है कि अगर सिर्फ यही तौहीद किसी के पास है और तौहीद इबादत, तौहीद उलूहियत की खालिस अल्लाह की इबादत करना, अगर ये किसी के पास नहीं है तो ऐसे आदमी के लिए निजात नहीं है। मक्का के मुशरिकीन भी अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपना रब मानते थे, खालिक और मालिक मानते थे, और इस तरीके से जो कौमें और उम्मतें गुजर चुकी हैं वो सब के सब अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपना रब और खालिक और मालिक मानते थे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत नहीं करते थे। जब इबादत की बात आती थी तो गैरों को शरीक कर लिया करते थे। लिहाजा सिर्फ ये मान लेना कि अल्लाह ताला हमारा रब है, हमारा खालिक और मालिक है, ये इंसान की निजात के लिए काफ़ी नहीं है। अगर ये निजात के लिए काफ़ी होता तो अल्लाह हर ब्राह्मण दुनिया के अंदर नबियों और रसूलों को ना भेजता। ये तो हर दौर के मुशरिक का अकीदा रहा है कि अल्लाह ताला ही हमारा रब और खालिक और मालिक है। मक्का के मुशरिकीन भी इस बात का अकीदा रखा करते थे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मुकद्दस की बहुत सारी आयतों के अंदर इस अहम हकीकत को बयान किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह मोमिनून के अंदर, सूरह लुकमान के अंदर बहुत सारी सूरतें हैं, आप जब कुरान की तलावत करेंगे तो ये हकीकत आपको समझ में आएगी। तो सबसे पहला और सबसे अहम जो वसूल है कि खालिस तौहीद की तरफ लोगों को दावत देना और लोगों को उनकी तरफ बुलाना, क्योंकि यही मेयार और असास और बुनियाद है हमारे सारे आमाल की कबूलियत का। कुछ लोग कहते हैं कि हमेशा आप लोग तौहीद ही का जिक्र करते हैं। भाई तौहीद तो सबसे ज़्यादा फजीलत वाला अमल है, यही सबसे बड़ा खैर है, यही सबसे बड़ा मारूफ है, यही सबसे बड़ी भलाई है। अल्लाह ने इसी के लिए तो पूरी इंसानियत को पैदा किया, सबको पैदा किया। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह रब्बुल आलमीन का साफ इरशाद कि हमने इंसानों और जिन्नातों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। पूरा कुरान तौहीद है। सूरह फातिहा जो सबसे अजीम सूरत है कुरान करीम की, सबसे अफजल सूरत, उसके अंदर भी तीनों तौहीद का जिक्र मिलेगा आपको। तौहीद रुबूबियत का भी, तौहीद उलूहियत का भी, और तौहीद अस्मा और सिफात का जिक्र आपको मिलेगा। सबसे अजीम आयत आयतुल कुर्सी, उसके अंदर तौहीद के अलावा और क्या है? तो पूरा कुरान करीम तौहीद है। या तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद खालिस का जिक्र किया, या अल्लाह रब्बुल आलमीन उन कौमों को बयान किया जिन कौमों ने अपने नबियों पर ईमान नहीं लाए, अल्लाह उनको हलाकों पर बात कर दिया। या तो कुरान करीम के अंदर उन लोगों का जिक्र है जो अहले ईमान थे, जिनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत का वादा किया। क्यों? इसलिए कि वो नबियों पर ईमान लाए, तौहीद खालिस को अपनाया, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए जन्नत का जिक्र किया। या जो मसाइल हैं, अहकाम जो बयान किए गए हैं कुरान करीम के अंदर,
उन मसाइल पर भी जब तक इंसान के पास तौहीद खालिस नहीं होगी उन पर अमल करने से कोई फायदा नहीं होगा। अगर कोई आदमी मान ले तौहीद के मुताबिक सुन्नत के मुताबिक अपनी बीवी को तलाक देता है लेकिन वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करता है या उसके पास तौहीद खालिस नहीं है तो इसका कोई फायदा उसे हासिल नहीं होगा। तो कुरान करीम पूरा का पूरा तौहीद ही है, या तो तौहीद का जिक्र है या तौहीद मानने वालों की फजीलत बयान की गई, उनके लिए अजर का वादा किया गया, या तो जो लोग तौहीद पर ईमान नहीं लाए तौहीद खालिस जिनके यहां नहीं पाई गई उनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बर्बादी का जिक्र किया, उनकी हलाकत का जिक्र किया। तो कुरान मजीद तो मुकम्मल शुरू से लेकर के आखिर तक पूरी तौहीद ही तौहीद है। सूरह फातिहा इंसान हर रकात के अंदर पढ़ता है, उसके अंदर तीनों तौहीद का जिक्र है। और नमाज से पहले आप देखें अजान दी जाती है। अजान क्या है ये? अजान तो पूरी तौहीद ही तौहीद है, अल्लाह की बड़ाई उसकी। और इस तरीके से अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह कि इंसान बाकायदा गवाही देता है, तो ये आप देखें कि पूरे 24 घंटे तौहीद ही का जिक्र होता है। नमाजों के औकात में फर्क है, कहीं पर नमाज का वक्त होता है तो कहीं पर नमाज का वक्त नहीं होता, इसलिए 24 घंटा कहीं ना कहीं अजान होती है, कहीं ना कहीं इकामत होती है, कोई ना कोई बंदा कुरान करीम की तिलावत करता है। तो ये पूरा अजान भी पूरा तौहीद ही है। कुछ लोग कहते हैं हमेशा तौहीद ही का जिक्र, तौहीद ही का जिक्र। अरे भाई, सबसे अहम इबादत है हमेशा तौहीद का जिक्र। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा निज़ाम बना दिया है कि हमेशा कुरान की हमेशा तौहीद ही का जिक्र होता है, हमेशा अजान होती रहती है। आप देखें कहीं ना कहीं उसमें तौहीद का जिक्र आपको मिलेगा। तो इस तरीके से तौहीद बड़ी अहम इबादत है, सबसे बड़ा खैर, सबसे बड़ा मारूफ और सबसे बड़ी नेकी है। और तौहीद वालों ही के लिए जन्नत है, जिसके अंदर ये तौहीद खालिस नहीं होगी वो जन्नत का हकदार नहीं बनेगा। जिसके पास तौहीद नहीं होगी वो नबी की शफात का मुस्तहिक नहीं होगा, नबी के हौस पानी का मुस्तहिक नहीं होगा, वो पुरसरात पार नहीं कर सकेगा। जिसके पास तौहीद खालिस नहीं होगी वो कब्र में सवालों के जवाब नहीं दे पाएगा, जिसके पास तौहीद खालिस नहीं होगी। लिहाजा सबसे अहम चीज क्या है? तौहीद खालिस है। अल्लाह का इरशाद फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वस्तगफिर लिज़म्बिक, पहले जानो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं। सबसे पहली चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी को फर्ज किया, तौहीद को। अमल से पहले तौहीद खालिस, अमल बाद में है, पहले इल्म हासिल करना तौहीद खालिस का। फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वस्तगफिर लिज़म्बिक, अपने गुनाहों की मगफरत तलब कीजिए। ये अमल है जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाद में बयान किया है, अमल बाद में है, तौहीद पहले है। तो तौहीद खालिस ये सबसे बुनियादी उसूल है कि सबसे पहले लोगों को इसकी तरफ दावत दी जाएगी। ये पहला उसूल हो गया। दूसरा उसूल ये है कि तौहीद के साथ साथ शिर्क से भी लोगों को डराया जाएगा, और शिर्क से भी इज्तनाब ज़रूरी है। सिर्फ तौहीद खालिस या तौहीद काफ़ी नहीं इंसान के लिए। तौहीद अगर कोई अल्लाह पर ईमान लाता है लेकिन उस ईमान और तौहीद के मुताबिक उसका अमल नहीं है, तौहीद के तकादों को पूरा नहीं कर रहा है, तो यह चीज़ उसके लिए काफ़ी नहीं है। तो शिर्क से इज्तनाब भी ज़रूरी है। अगर कोई हकीकी मुवहिद है, हकीकी मुसलमान है, तो यकीनन शिर्क से दूर रहेगा। लेकिन आज बहुत सारे लोग इस्लाम के दावेदार हैं लेकिन उसके बावजूद भी शिर्क करते हैं, इसलिए ये दूसरा वसूल बताने की ज़रूरत महसूस हुई। वरना जो हकीकी मुवहिद है, हकीकी मोमिन और हकीकी मुसलमान है, वो अपने आप को शिर्क से दूर ही रखेगा और वो शिर्क नहीं करेगा, क्योंकि शिर्क करने वाला हकीकी मुवहिद और हकीकी मुसलमान नहीं हो सकता। तो शिर्क से इज्तनाब भी ज़रूरी है अमल की कबूलियत के लिए, जन्नत में दाखिले के लिए, जहन्नम से बचने के लिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुरान मुकद्दस के अंदर वल कदू या इलैका व इलल लजीन मिन क़ब्लिक लैन अशरकत लयहबतन अमलुक वला तकूनन्ना मिनल खासिरीन, कि आपकी तरफ वही की गई है और आपसे पहले जो भी नबी रसूल भेजे गए सब की तरफ यही वही की ये वही की गई थी कि लैन अशरक, अगर तुमने शिर्क किया, लयहबतन्ना अमलुक, तुम्हारे सारे अमल बर्बाद हो जाएंगे, वला तकूनन्ना मिनल खासिरीन, और तुम खसारा पाने वालों में से हो जाओगे। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी को मुखातब किया, नबी के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी उम्मत को, पूरी कायनात को की तलकीन की हो, पूरी कायनात को दर्श दिया। नबी के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि अगर आप
शिर्क कर लें जबकि नामुमकिन है तो अल्लाह ताला आमाल बर्बाद कर देगा। तो ये शिर्क क्या है? सारे आमाल की बर्बादी का जरिया और सबब है। अल्लाह ताला शिर्क जो है सारे आमाल को बर्बाद कर देता है। अल्लाह रब्बा ने फरमाया वलो अशरकु लहबित अनहुम मा कानू यअमलून, कि अगर ये लोग शिर्क कर बैठें तो अल्लाह ताला इनके सारे अमल को बर्बाद कर देगा। नबियों का अल्लाह रब्बा ने जिक्र किया सूरह अनआम के अंदर, और उसके बाद अल्लाह फरमाता कि वलो अशरकु, अगर ये शिर्क कर बैठें या इनसे शिर्क सादिर हो जाए तो अल्लाह रब्बा इनके सारे अमाल को तबाह बर्बाद कर देगा। हर अमल की कबूलियत के लिए ज़रूरी है कि इंसान अपने आप को शिर्क से बचा करके रखे। शिर्क ऐसा ख़तरनाक जुर्म है कि सारे अमाल को बर्बाद कर देता है। शिर्क के अलावा दीगर गुनाह हैं, वो अगर इंसान करता है तो उसके दीगर अमाल को अल्लाह ताला बर्बाद नहीं करता। इंसान अगर झूठ बोलता है, इंसान अगर रिश्वत लेता है, इंसान अगर चोरी करता है या इस तरीके से और कोई बड़ा गुनाह करता है शिर्क और कुफ्र और निफाक के अलावा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन दीगर आमाल को बर्बाद नहीं करता। वो आमाल महफूज रहते हैं, उसकी नमाज, उसका रोज़ा, उसकी ज़कात, उसका हज और दीगर इबादात महफूज रहती हैं। लेकिन इंसान अगर शिर्क करता है तो शिर्क करने की वजह से उसके सारे आमाल को अल्लाह रब्बुल आलमीन तबाह बर्बाद कर देता। ना उसकी नमाज, ना उसका रोज़ा, ना उसका हज, ना उसकी इबादत, कोई उसका अमल कबूल नहीं किया जाएगा। सारे अमल को अल्लाह रब्बुल आलमीन तबाह बर्बाद कर देता। शिर्क एक कैंसर है कि जब इंसान के जिस्म के अंदर कैंसर हो जाता है तो जिस तरीके जिस्म के सारे आज़ा बर्बाद हो जाते हैं, ऐसे ही शिर्क ऐसा कैंसर है कि उसकी वजह से इंसान के सारे आमाल को अल्लाह रब्बुल आलमीन तबाह बर्बाद कर देता है। इसलिए शिर्क से इज्तनाब ज़रूरी, शिर्की की खतरनाकी लोगों को बताना ज़रूरी है कि शिर्क कितना ख़तरनाक जुर्म है। अल्लाह रब्बुल आलमीन शिर्क करने वालों को कभी माफ़ नहीं करेगा। शिर्क करने वालों पर हमेशा के लिए जन्नत को हराम कर दिया गया। ऐसे लोगों का ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम है। इन्नहु मयुशरिक बिल्लाह फ़कद हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नत व मावाहु नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, जिसने अल्लाह ताला के साथ शिर्क किया अल्लाह ने उस पर जन्नत हराम कर दिया। ऐसे आदमी का ठिकाना जहन्नम है और ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं होगा। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन मात ला युशरिकु बिल्लाह शैअन दखल जन्नत, जिसे मौत लाहिक हुई इस हाल में कि उसने अल्लाह के साथ कुछ भी शिर्क नहीं किया, वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। वो मात युशरिकु बिल्लाह शैअन दखल नार, और जो इस हालत में मरा कि उसने अल्लाह ताला के साथ शिर्क किया है तो वो जहन्नम के अंदर दाखिल हो गए। सही मुस्लिम की रवायत। लिहाजा जन्नत में जाने के लिए तौहीद खालिस और शिर्क से इज्तनाब ज़रूरी है, और जहन्नम से बचने के लिए ये चीज़ ज़रूरी है। तो शिर्क बहुत ख़तरनाक जुर्म है, बहुत बड़ी गुमराही है ये। कभी ऐसे इंसान के लिए मगफरत नहीं है अगर बग़ैर तौबे को मर जाए। ऐसे आदमी का ठिकाना हमेशा हमेशा जहन्नम का है। लिहाजा शिर्क से इज्तनाब ज़रूरी है। जो सारे लोग कहते हैं शिर्क से इज्तनाब ज़रूरी है, दो बातें यहाँ पर मैं बयान करना ज़रूरी समझता हूँ। पहली बात तो ये है कि जो आज हमारे माशरे के अंदर आप देखें जो मुसलमान हैं उनमें से कितने मुसलमान अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करने वाले हैं, वो भी कहते हैं कि शिर्क से इज्तनाब ज़रूरी है, वो भी कहते हैं शिर्क से बचना ज़रूरी है, वो भी ये कहते हैं, इस बात को मानते हैं वो कि शिर्क से इज्तनाब ज़रूरी है। लेकिन आप देखेंगे कि अल्लाह ताला के साथ शिर्क करते हैं, कब्रों का तवाफ, कब्रों पर नज़र नियाज, गैरुल्लाह के सजदे, गैरुल्लाह के नाम पर ज़बीहे और कुर्बानियाँ, दूसरों से के वास्ते से अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगना, ये सारी चीज़ें उनके यहाँ पाई जाती हैं। वो भी कहते हैं शिर्क करना हराम है, वो भी कहते हैं शिर्क से इज्तनाब ज़रूरी है, शिर्क करने वाले के लिए जन्नत नहीं है, शिर्क करने वाले के लिए हमेशा हमेशा जहन्नम है, वो भी कहते हैं इस बात को। तो फिर आखिर मसला क्या है, आखिर इख्तलाफ क्या है? मसला ये है कि वो लोग जिसे शिर्क कहते हैं वो लोग कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसे किताब व सुन्नत के अंदर शिर्क कहा गया वो लोग उसको शिर्क मानने से इनकार करते हैं। कहते हैं शिर्क नहीं है, गैरुल्लाह का तवाफ, गैरुल्लाह के नाम नज़र नियाज या कब्रों के सजदे, गैरुल्लाह के सजदे, ये सब शिर्क नहीं है, ये तो अकीदत और मोहब्बत में हम करते हैं, औलिया से मोहब्बत में करते हैं, और औलिया से मोहब्बत करना ज़रूरी है, लिहाजा ये शिर्क नहीं है। उनके यहाँ शिर्क क्या है? उनके यहाँ शिर्क ये है कि आप अल्लाह के अलावा अगर किसी और को मानते हैं, या अल्लाह ताला के साथ दो रब को मानते हैं, या किसी मंदिर में जाते हैं,
या किसी भगवान को पुकारते और पूछते हैं ये शिर्क है, ये सब शिर्क नहीं है उनके यहाँ, इसलिए वो सब शिर्क करते हैं। हालांकि सब शिर्क है मेरे भाइयों, अगर ये शिर्क नहीं है तो दुनिया में शिर्क का वजूद कहाँ है फिर? अगर ये शिर्क नहीं है अल्लाह के अलावा किसी और, यानी अल्लाह के अलावा किसी और का सजदा करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी और के नाम पर नजर नियाज मानना, या अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी और के नाम पर जा करके जानवर ज़बह करना, अगर ये शिर्क नहीं है तो और शिर्क क्या है? उनके यहाँ तौहीद रुबियत के अंदर शिर्क होता है कि अल्लाह के अलावा किसी और को रब मानना या अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे को रब मानना, यह उनके यहाँ शिर्क होता है। ये शिर्क नहीं होता कि आप अगर गैरुल्लाह का सजदा करें तो ये शिर्क नहीं होता, क्योंकि वो उनके यहाँ औलिया भी पहुँचे हुए लोग हैं, वो अल्लाह ताला के इनकी सिफारिश करेंगे, इसलिए उनका सजदा करना शिर्क नहीं होता। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया कि अगर सजदा जायज़ होता गैरुल्लाह के लिए तो मैं औरतों को हुक्म देता कि अपने शौहरों का सजदा करें। हमारे नबी के पास मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, सजदा करना चाहा, कहा कि यमन में लोग अपने बड़ों का सजदा करते हैं तो आप सबसे बड़े हैं, तो हमारे नबी उनको मना कर दिया और कहा कि अगर सजदा अल्लाह के अलावा किसी और के लिए होता जायज तो मैं बीवियों को हुक्म देता कि अपने शौहरों का सजदा करें। एक सहाबी ने नज़र मानी कि वो एक बवाना जगह पर जाकर के जानवर ज़बह करेंगे। हमारे नबी ने पूछा कि क्या वहाँ पर ज़माने जाहिलियत में कभी कोई मेला ठेला होता था, क्या किसी बुत की बात होती थी? तो कहा कि नहीं, कुछ नहीं होता था। क्या कभी ज़माने जाहिलियत का कोई त्यौहार और कोई मेला लगता था? तो उन्होंने कहा कि कुछ नहीं होता था। तुम्हारे नबी ने कहा कि जाओ अपनी नज़र पूरी करो। सवाल यह है कि क्या ये सहाबी रसूल अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर जानवर ज़बह करते? हरगिज़ ज़बह नहीं करते, अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर जानवर ज़बह नहीं करते वो। लेकिन उसके बावजूद भी हमारे नबी ने पूछा कि तुम वो जो जगह है वो कौन सी जगह है? अगर वहाँ मजहबी त्यौहार लगता है गैर मुस्लिमों का तो वहाँ पर अल्लाह के नाम पर जानवर ज़बह करना भी जायज़ नहीं होगा। अगर वहाँ गैरुल्लाह की बात होती है तो अल्लाह के नाम पर जानवर ज़बह करना वहाँ जायज़ नहीं होगा। तो जब अल्लाह के नाम पर जानवर ज़बह करना किसी मजहबी मेले के अंदर जो गैर मुस्लिमों का है, या ऐसी जगह जहाँ पर अल्लाह के अलावा किसी और की बात होती, जैसे कब्र है, मज़ार है, या मंदिर वगैरह, या गिरजाघर, या और जो इबादत की जगहें हैं गैर मुस्लिमों की, वहाँ पर जायज़ नहीं है, तो अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के नाम पर जानवर ज़बह करना जायज़ होगा। फसल रब्बी कवनहर, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए, अपने रब के लिए कुर्बानी कीजिए। कुल इन्ना सलाती वनुस्की वमहयाया वममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप कह दीजिए कि मेरा मरना, मेरा जीना, मेरी नमाज, मेरी सारी इबादत, मेरी पूरी ज़िंदगी अल्लाह रब्बिल आलमीन के लिए, ला शरीक अल्लाह, उसका कोई शरीक नहीं है। मक्का के मुशरिकीन क्या करते थे कि अल्लाह रब्बिल आलमीन के साथ किसी दूसरे को शरीक मानते थे? क्या अल्लाह के साथ किसी और को रब मानते थे? नहीं। क्या अल्लाह के साथ किसी और को खालिक मानते थे? नहीं। वो अल्लाह ताला को रब और खालिक मानते थे, लेकिन इबादत के अंदर शिर्क किया करते थे, कब्रों का तवाफ करते, कब्रों पर सजदे करते, गैरुल्लाह के नाम पर नज़र नियाज़ किया करते थे। वो सारी बातें जो आज का नाम निहाद मुसलमान करता है, वो सारी बातें वो भी क्या करते थे? वो अल्लाह को रब मानते थे, वो लोग अल्लाह के अलावा किसी और को रब नहीं मानते थे, अल्लाह ही को खालिक मानते थे। तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन को काफिर मुशरिक क्यों करार दिया? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी तरफ नबी और रसूल को क्यों भेजा? अगर ये कुफ्र, ये शिर्क नहीं है, अगर सिर्फ रुबूबियत के अंदर होता है कि अल्लाह के अलावा किसी और को रब मानना या अल्लाह ताला के साथ किसी को रब मानना बराबर समझना, अगर यही शिर्क है, तो फिर इनको अल्लाह रब्बुल आलमीन मुशरिक क्यों करार दिया? क्योंकि अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे को शरीक नहीं करते थे, अल्लाह के अलावा किसी खालिक और मालिक नहीं मानते थे कि अल्लाह के अलावा और भी कोई खालिक है, या अल्लाह ताला के साथ किसी को खालिक और मालिक नहीं मानते थे, वो नहीं करते थे। उसके बावजूद भी उनको मुशरिक करार दिया गया। तो शिर्क सिर्फ ये नहीं है गैर रुबूबियत के अंदर, शिर्क उलूहियत के अंदर भी होता है कि जो इबादत अल्लाह के लिए ख़ास हैं, उन इबादत को, किसी भी इबादत को अल्लाह के अलावा किसी और के लिए करना, ये शिर्क है। अल्लाह के रसूल हदीस लान अल्लाह मन ज़बह लिग़ैरिल्लाह, अल्लाह की लानत हो जाए उस आदमी के ऊपर जो गैरुल्लाह के लिए ज़बह करता है, अल्लाह के रसूल ने लानत भेजी। तो शिर्क ये है मेरे भाइयों कि चाहे वो अल्लाह की रुबूबियत के अंदर वो भी शिर्क है, अल्लाह की उलूहियत के अंदर वो भी शिर्क है कि अल्लाह के साथ किसी और की बात करना, अल्लाह के साथ साथ किसी और की बात करना या अल्लाह के अलावा किसी और के लिए बात करना, ये भी शिर्क है। ऐसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन के नामों सिफात में किसी को शरीक ठहराना, ये भी शिर्क है। अल्लाह ताला आलिमुल गैब है,
अल्लाह के अलावा अगर किसी और को कोई आलमुल गैर समझता है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करता है। तो शिर्क सिर्फ ये नहीं है रुबूबियत के अंदर कि अल्लाह के अलावा किसी और को खालिक और मालिक मानना, दुनिया का पैदा करने वाला मानना, यही सिर्फ शिर्क नहीं है। शिर्क ये भी है कि अल्लाह ताला की इबादात में किसी दूसरे को शरीक करना, ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ क्या है, ये भी शिर्क है। तो ये असल ये जानना जरूरी है कि शिर्क कहते किसे हैं, वरना ये जो शिर्क करते हैं, नमाजें भी पढ़ते हैं, रोज़ा भी रखते हैं, ज़कात भी देते हैं, आप देखें हज करने भी आते हैं, कब्रों का तवाब भी करते हैं, कब्रों पर सजदे भी करते हैं, लेकिन उसको शिर्क नहीं मानते लोग। इसलिए शिर्क क्या है ये जानना ज़रूरी है। इसलिए मैंने बताया कि शिर्क अल्लाह की रूबियत के अंदर भी होता है, अल्लाह की उलूहियत के अंदर भी शिर्क है, अल्लाह के असम और सिफात के अंदर भी शिर्क होता है। अल्लाह ताला की इबादत में से किसी भी इबादत को अल्लाह के अलावा और किसी के लिए करना शिर्क कहलाता है। जो अल्लाह ताला के खसूसी अख्तियारात हैं जिनमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी को कुदरत नहीं दी, उनमें अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगना, ये भी अल्लाह ताला के साथ शिर्क है। अल्लाह ताला के साथ शिर्क है ये, जिनमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी को अख्तियार नहीं दिया। आप अल्लाह के अलावा किसी और से औलाद मांगें, किसी और से आप जिंदगी मांगें, या इस तरीके से बारिश बरसने का अकीदा रखें, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ ये भी शिर्क है। जिन चीज़ों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी को अख्तियार नहीं दिया उनमें किसी और से मदद मांगना, ये शिर्क कहलाता है। लिहाजा शिर्क किसे कहती है जानना हमारे लिए ज़रूरी, वरना वो लोग भी शिर्क की मजम्मत करते हैं, लोगों को शिर्क से डराते हैं और कहते हैं कि अल्लाह ताला के साथ शिर्क करना बहुत बड़ा गुनाह है, शिर्क ना करो, लेकिन वो तौहीद रुबूबियत ही के अंदर शिर्क मानने के लिए तैयार हैं। इन चीज़ों को जो तौहीद इबादत है उसमें जो शिर्क करते हैं, नमाज, रोज़ा, तवाफ़, कुर्बानी, रुकू और सजदा, उसके अंदर वो अल्लाह ताला के साथ उसको शिर्क नहीं मानते। ये पहली बात हो गई। दूसरी बात ये हो गई कि क्या मुसलमान शिर्क कर सकता है कि नहीं कर सकता। वो ये भी मानते हैं कि मुसलमान शिर्क नहीं कर सकता है। वो ये यानी जैसे वो कहते हैं कि शिर्क सिर्फ रुबूबियत के अंदर होता है, ऐसे ही उनका अकीदा यह है कि मुसलमान मुशरिक नहीं हो सकता, ये इनका अकीदा। इस तरह की बातें करते हैं। हालांकि आप देखें कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया उमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला हुम मुशरिकून, अक्सर लोग जो ईमान के दावेदार हैं वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करने वाले हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें वो जुनूबनी वो बनी या नअबुदुल असनाम, कि अल्लाह ताला तू मुझे भी और मेरी औलाद को वो सनम परस्ती से बचा, गैरुल्लाह की इबादत से बचा। कौन दुआ कर रहा है? ये इब्राहिम खलील अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं, जो उल अज़्म रसूलों में से दूसरे मकाम पर जिनका दर्जा है तमाम नबियों और रसूलों में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रहे हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमें शिर्क से बचा, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे। हमारे नबी ने फरमाया कि अल्लाहुम्मा ला तजअल क़ब्री वसन युअबद, अल्लाह रब्बुल आलमीन तो मेरी कब्र को वसन न बताना बनाना कि जिसकी बात की जा सके। अब मेरा सवाल है इन लोगों से कि अल्लाह के रसूल की कब्र पर कौन आता है? क्या अल्लाह के रसूल की कब्र पर मुसलमानों के अलावा, कलमा गो मुसलमानों के अलावा कोई और आता है? ये लोग कहते हैं कि शिर्क जो है मुशरिक मुसलमान शिर्क मुसलमान के अंदर नहीं हो सकता या मुसलमान शिर्क नहीं कर सकता। ऐसे लोगों से सवाल है कि अल्लाह के रसूल की कब्र पर कौन जाता है? क्या गैर मुस्लिम अल्लाह के रसूल की कब्र पर जाते हैं? क्या कुफार अल्लाह के रसूल की कब्र पर जाते हैं? यकीनन इसका जवाब यही होगा कि नहीं, मुसलमान अल्लाह के रसूल की कब्र की ज़ियारत के लिए जाता है। फिर हमारे नबी ने यह दुआ क्यों फरमाई? अल्लाहुम्मा ला तजअल क़ब्री वसन युअबद, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो मेरी कब्र को वसन न बनाना कि जहाँ पर इबादत की जाए, मेरी कब्र को अल्लाह रब्बुल आलमीन तो ऐसा मत बनाना। ये हमारे नबी ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी दुआ को कबूल फरमाया। तो सवाल यह है कि अल्लाह के रसूल की कब्र पर कौन जाता है? मुसलमान ही जाते हैं। हमारे नबी ने फरमाया जिस जनाजे पर 40 मुसलमान या 40 लोग नमाज पढ़ दें, ऐसे 40 लोग अल्लाह ताला के साथ शिर्क करने वाले ना हों, तो उस मैयत की मग़फ़रत कर दी जाती है। हमारे नबी ने यह कैद क्यों लगाई? क्या कोई गैर मुस्लिम भी जनाजा पढ़ता है? क्या किसी गैर मुस्लिम का जनाजा पढ़ा जाता है? जाहिर बात है गैर मुस्लिम का जनाजा नहीं होता, जनाजा तो मुसलमानों का होता है। तो फिर हमारे नबी ने यह कैद क्यों लगाई? अगर मुसलमान शिर्क नहीं कर सकता है, मुसलमान के अंदर शिर्क नहीं हो सकता, तो हमारे नबी ने क्यों फरमाया कि वो लोग जो अल्लाह ताला के साथ शिर्क ना करने वाले हों वो लोग आकर के जनाजे की नमाज़ पढ़ देंगे तब उनके लिए मग़फ़रत होगी?
इससे साफ वाज़ह हुआ कि एक मुसलमान शिर्क कर सकता है। जो भी शिर्क की तारीफ की गई कि शिर्क का मतलब क्या है कि इबादात में जो इबादात हैं उन इबादात को अल्लाह के अलावा किसी और के लिए करना, ये क्या है, ये शिर्क है, तो ऐसा हो सकता है। लिहाजा एक इंसान अल्लाह पर ईमान लाते हुए भी अल्लाह ताला के साथ शिर्क कर सकता है। आप देखें पूरी दुनिया के मुसलमानों को या अक्सर लोगों को अल्लाह पर ईमान है, नमाज भी पढ़ते हैं, रोज़ा भी रखते हैं, कब्रों का तवाफ भी करते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं, तो क्या ये शिर्क नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ? क्या शिर्क सिर्फ यही है रुबूबियत के अंदर कि अल्लाह का इनकार कर देना या अल्लाह ताला के साथ किसी और को खालिक और मालिक मानना, और ये सब शिर्क नहीं है? हमारे नबी ने फिर कफ्फारे मक्का को, मुशरिकीन मक्का को इन तमाम आमाल से क्यों मना किया? हमारे नबी ने कब्रों को पुख्ता करने से क्यों आखिर मना किया? कब्रों को ऊँची करने से क्यों मना किया? हमारे नबी ने अली रज़ी अल्लाह तआला को झंडा देकर के क्यों भेजा कि जाओ ऊँची कब्रों को पस्त कर देना और इस तरीके से मुजस्मे को सूरत सब जमीन बोश कर देना और सबको ख़त्म कर देना, क्यों भेजा हमारे नबी ने? तो एक मुसलमान भी, कलमा पढ़ने वाला भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क कर सकता है। जो भी शिर्क करेगा वो मुशरिक होगा। हमारे नबी ने फरमाया, हमारे नबी की हदीसें भी हैं वाज़ेह तौर पर कि उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक कि मेरी उम्मत की कुछ जमातें बुत परस्ती ना करना शुरू कर दें, गैरुल्लाह की बात ना शुरू कर दें। और इस तरीके से हमारे नबी ने फरमाया कि जब तक मेरी उम्मत की कुछ लोग मुशरिकीन से जा नहीं मिलेंगे, मुशरिकीन का अमल नहीं करेंगे, शिर्क नहीं करेंगे अल्लाह ताला के साथ, तो उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी। तो तमाम हदीसें इस बात, सही हदीस है, ये तमाम हदीसें इस बात की दलील हैं कि उम्मत के अंदर, मुसलमानों के अंदर भी शिर्क पैदा हो सकता है, और हुआ। पूरे मुसलमान, सारे मुसलमान मुशरिक शिर्क के अंदर नहीं हो सकते। हमारे नबी की हदीस, एक जमात हमेशा हक पर रहेगी, तो सारे मुसलमान शिर्क के अंदर गिरफ्तार नहीं होंगे, लेकिन कुछ मुसलमान या बहुत सारे मुसलमान शिर्क के अंदर गिरफ्तार हो सकते हैं, शिर्क के अंदर वाक़ हो सकते हैं। हमारे फरमाया कि मेरी उम्मत ज़लालत पर इकट्ठा नहीं होगी, गुमराही पर इकट्ठा नहीं, यानी सारे लोग कुफर और शिर्क पर इकट्ठा नहीं होंगे, यानी उम्मत में एक जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी, हमेशा हक पर रहेगी, लेकिन कुछ लोग या आम तौर से लोग इसके अंदर गिरफ्तार हो सकते हैं। इसलिए कहना कि मुसलमान शिर्क नहीं करेगा, मुसलमान मुशरिक नहीं हो सकता, और ये सब गैर मुसलमों के लिए, कुफार के लिए, ये सारी बातें जो है जहालत है और नादानी की बातें, किताब व सुन्नत को ना समझने की वजह से ये सारी बातें। तो ये दो बातें जानना ज़रूरी है कि शिर्क किसे कहते हैं, और साथ ही साथ क्या मुसलमान के अंदर शिर्क होगा कि नहीं होगा। आप देखें आज पूरी दुनिया के अंदर किस तरीके से लोगों के यहाँ शिर्क पाया जाता है। आप देखें पाँव से लेकर के नाखून तक, यानी सर के बाल से लेकर के पाँव के नाखून तक आप देखेंगे उनके यहाँ ये सारा शिर्क पाया जाता है। लिहाजा शिर्क से इज्तनाब भी ज़रूरी, दूसरा उसूल है मनहज सलम में से। तीसरी बात यह है किताब व सुन्नत को मजबूती से थामना, किताब व सुन्नत की ताज़ीम करना, और किताब व सुन्नत के सामने सरे तस्लीम खम कर देना, और किताब व सुन्नत ही को दीन का मंबा और हुज्जत समझना कि दीन का सरचश्मा, दीन का मंबा और हुज्जत क्या है? किताब व सुन्नत, कुरान व हदीस। यही दो चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान से नाज़िल की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जाबजा कुरान मुकद्दस के अंदर हमें अपनी इताअत करने और नबी की इताअत करने का हुक्म दिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह व रसूलह, ऐ ईमान वालो अल्लाह की इताअत करो, उसके रसूल की इताअत करो, वला तवल्लु अनहु, और तुम इससे एराज ना करो, व अंतुम तस्मऊन, जबकि तुम सुनने वाले हो, यानी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। मैं उती रसूल फ़कत अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत की, वो मन तवल्ला, और जिसने एराज किया, फमा अरसलना कालिम हफीदा, हमने आपको उनके पास दारोगा बना करके नहीं भेजा, वो अपने अमल के जिम्मेदार है। इस तरीके से अल्लाह ने फरमाया, या अल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालो, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, वला तुबतलू अमालकुम, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, अपने अमाल को बातिल ना करो, अपने अमाल को बातिल ना करो। अल्लाह की इताअत क्या है? अल्लाह की बात करना, कुरान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, कुरान के फैसलों को तस्लीम करना। नबी की इताअत क्या है? कि नबी पर ईमान लाना और नबी की बातों को मानना, उनकी हदीसों को मानना, उनकी सुन्नतों को मानना, यही नबी की इताअत है। और नबी दुनिया के अंदर आते ही उनकी इताअत की जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए कि रसूल भेजा ही जाता है ताकि लोग उसकी इताअत और उसकी पैरवी करें। इस तरीके से मानवी ने फरमाया,
कि हम तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ करके जा रहे हैं, तरक तो फी कुमर इल्लम तदिल्लुमा इन तमसक तुम भी हमारा किताब अल्लाह व सुन्नती, दो चीज़ें हम तुम्हारे दरमियान छोड़ करके जा रहे हैं, जब तक इन दोनों को मजबूती से थामे रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे, अल्लाह किताब है और मेरी सुन्नत है। लिहाजा अगर गुमराही और दलालत से बचना है तो किताब व सुन्नत पर अमल करना है, किताब व सुन्नत को अपनाना है, उसकी तादीम करना है और उसके सामने अपने आप को झुका देना है। जो किताब व सुन्नत के अंदर आ जाए इंसान उसको तस्लीम कर ले। अल्लाह ताला के इरशाद, इत्तबिउ मा उन्ज़िला अलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, तुम्हारे रब की तरफ से जो नाजिल किया गया उसकी इत्तबा और पैरवी करो और उनको छोड़ करके दीगर औलिया की इत्तबा और पैरवी ना करो। अल्लाह ने क्या नाजिल किया है? किताब व सुन्नत को, कुरान व हदीस को नाजिल किया आसमान से, वही नाजिल फरमाई, दो चीज़ें अल्लाह नाजिल फरमाई। लिहाजा इन दोनों की इत्तबा करने का अल्लाह रब्बा ने हुक्म देता है। फस्तमसिक बिल्लज़ी उहिया इलैक इन्नका अला सिरातिन मुस्तकीम, मजबूती के साथ थाम लो जो आपकी तरफ वही की जाती है, यानी किताब व सुन्नत को, आप सिरात मुस्तकीम पर हैं, सीधे रास्ते पर हैं। इस तरीके से अल्लाह ने फरमाया, या अल्लज़ीना आमनु ला तुक़द्दिमू बैना यदैल्लाहि व रसूलिही, ऐ ईमान वालो अल्लाह उसके रसूल से आगे ना बढ़ो, आगे मत जाओ, अल्लाह उसके रसूल की बातों से आगे ना जाओ। वो तक़ुल्लाह, अल्लाह से डरो, इन्नल्लाह समीउन अलीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या है? सुनने वाला और जानने वाला है। कुरान के अंदर या हदीस के अंदर कोई हुक्म आ गया, कोई फैसला आ गया, उसका मानना हमारे लिए ज़रूरी है। ये पहचान है मोमिन की, इन्नमा काना कौल मोमिनीन, मोमिन की बात तो यह होती है यज़ा दुअल्लाह व रसूलिही, जब उसे अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाया जाता है, लियहकुमा बैनहुम, कि उनके दरमियान फैसला किया जाए, अन यकूलू समेना व अताना, ये कि कहे कि मैंने सुन लिया और मैंने इताअत कर ली, यानी किताब व सुन्नत की बात हमने सुन ली और हमने उसके सामने सिर तस्लीम खम कर दिया, हमने उसकी इताअत कर ली। वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही कामयाब लोग हैं। कामयाबी किताब व सुन्नत को अपनाने में है, किताब व सुन्नत को छोड़ देने में दलालत है, गुमराही है, तबाही और बर्बादी है। कामयाबी चाहिए किताब व सुन्नत के मुताबिक अमल करना, किताब व सुन्नत के नसूस को तस्लीम करना और उसको मान लेना, उसकी तज़ीम करना, उनके सामने किसी और की बात को ना पेश करना, उनको ना छोड़ देना। यह है तीसरा जो सबसे बड़ा वसूल है मनहज सलफ का। और अगर वाकयात आप लोगों के सामने बयान किए जाएं कि सहाबा किराम के सामने जब कोई हुक्म आता था किस तरीके से अमल पैरा हो जाया करते थे, तो बात बड़ी लंबी हो जाएगी। मैं सिर्फ हवाले मिसालें दे करके ऐसे ही आप लोगों के सामने जिक्र करता हुआ चलूँ। तहवील क़िबला का मसाला ले लीजिए, क़िबला जब बदला नमाज की हालत में, सहाबा ने अपने क़िबले को तब्दील कर लिया, नबी के पास एक सहाबी आते हैं, उनके हाथ में सोने की अंगूठी, हमारे नबी ने कहा कि क्या तुम पसंद करते हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें आग का की अंगूठी पहनाए? तो उन्होंने फौरन जो है जब नाराज़गी देखी तो उन्होंने अंगूठी फेंक दी, उसी वक्त फेंक दिया। शराब हराम हुई, आप देखें सहाबे किराम ने शराब के घड़ों को बतर कर दिया, तोड़ दिया, और शराब मदीने गलियों में ऐसी बहने लगी जैसे बारिश का पानी बहता है। इस कदर नबी का अल्लाह का हुक्म आने के बाद फौरन उसको तस्लीम कर लिया। इस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जूते के अंदर नमाज पढ़ रहे थे, सहाबे किराम भी जूते के अंदर नमाज पढ़ रहे थे, नबी को देखा जूता निकालते हुए, उन्होंने फौरन जूता निकाल दिया। ये नहीं पूछा कि क्यों, आपने क्यों निकाला, नहीं, नबी को देखा, नबी को देख जूता निकालते हुए देखा, जूता उन्होंने निकाल दिया। इस तरीके से यानी सहाबे किराम की मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। माकिल बिन निसार हैं, उन्होंने अपनी बेटी की शादी एक आदमी से कर दी और उसने उन्हें तलाक दे दिया। इद्दत जब गुजर गई तो इद्दत गुजरने के बाद रुजू करना चाहा तो माकिल बिन निसार को थोड़ी तकलीफ हुई और उन्होंने कहा कि नहीं, अब अपनी बीवी बेटी को हम तुम्हें नहीं देंगे। तो जब यह आयत करीमा नाजिल हुई, वइदा तल्लक्तुमुन निसा फबलगना अजलहुन फला तअज़लुहुन अय्यन कहना अज़वाजहुन यदा तरादो बैनहुम बिलमारूफ, कि जब तुम अपनी औरतों को तलाक दो और उनकी इद्दत ख़त्म हो जाए तो उनको उनके शोहरों से निकाह से मत रोको जब वो आपस में राजी हो जाए। यानी दो तलाक के बाद, तलाक रजई के बाद औरत की इद्दत अगर ख़त्म हो गई है
तो ऐसी सूरत में अगर वो दोनों मियाँ बीवी दोबारा शादी करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन नया निकाह करना पड़ेगा उनको। तो वो शादी करना चाह रहे थे तो माकिब इंसान उनको मना कर दिया, और जब आयत करीमा नाजिल हुई तो रज़ी अल्लाह तआला जब आयत करीमा नाजिल हुई तो फौरन वो नादिम हुए, पशीमा हुए और जाकर के अपनी बेटी की दोबारा शादी उनके साथ कर दी। ये सही बुखारी का वाक़िया है। इस तरीके से आप बहुत सारे वाक़ियात आपको मिल जाएंगे कि किताब सुन्नत में जैसे हुक्म आता था अल्लाह रब्बुल आमीन का, उसके नबी का कोई फैसला, फौरन लोग उसको मान लिया करते थे। तो ये दूसरा सबसे बड़ा उसूल है कि किताब सुन्नत यही असल मंबा हैं, यही हुज्जत हैं। और जहाँ तक इजमा और क़ियास की बात है तो हम उसे भी मानते हैं, क़ियास को हम भी मानते हैं, इजमा को हम भी मानते हैं, लेकिन क़ियास और इजमा ये ज़रूरत है, और क़ियास और इजमा मोहताज है किताब सुन्नत का, किताब सुन्नत का मोहताज है इजमा और क़ियास। किताब सुन्नत के अंदर उसकी दलील और असल होनी चाहिए, और ये दोनों ज़रूरत हैं। जब किताब सुन्नत के अंदर वो मसाइल नहीं होंगे तो ऐसी सूरत में इंसान क़ियास करता है। तो क़ियास के हम भी मानते हैं, लेकिन ये असल नहीं है, असल किताब और सुन्नत हैं, और ये ज़रूरत है इजमा और क़ियास। और जबकि असल और मंबा क्या है, हुज्जत क्या है, ये जो है किताब और सुन्नत है। और सही क़ियास भी और इजमा भी अगर साबित हो जाए तो भी हुज्जत है, उसको भी मानना ज़रूरी है। ये दो मंबा हैं, लेकिन असल किताब और सुन्नत है, और जिस क़ियास की बुनियाद किताब और सुन्नत नहीं होगी उस क़ियास को तस्लीम नहीं किया जाता, वो क़ियास रद्द कर दिया जाता है। जिस क़ियास की असल ना हो कोई, इंसान यही क़ियास कर लेता या किताब और सुन्नत के ख़िलाफ़ क़ियास हो, किताब और सुन्नत के अंदर हुक्म मौजूद है वाज़ेह तौर पर, फिर भी आदमी क़ियास करे, ज़ाहिर बात है ऐसे क़ियास की कोई अहमियत नहीं होती। तो मालूम यह हुआ कि किताब और सुन्नत ये असल मसदर और मंबा हैं, ये असल हुज्जत हैं, लिहाजा उन दोनों को मजबूती के साथ थामे रखना ये भी तीसरा उसूल है। चौथा उसूल यह है कि किताब और सुन्नत के अंदर तफरीक ना करना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान नाजिल किया, हदीस नाजिल की, दोनों में तफरीक ना करना, यानी दोनों अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है और दोनों का मानना हूबहू ज़रूरी है। जैसे कुरान पर ईमान लाना ज़रूरी है, ऐसे हदीसों पर भी ईमान लाना और हदीसों को मानना ज़रूरी है। अल्लाह फरमाता कि वमा आताकुम रसूल फ़खज़ू वमा नहाकुम अन्हु फ़न्तहू, जो रसूल तुम्हें दे ले लो और जिससे मना करे उससे रुक जाओ। रसूल ने हमें हदीसें दी हैं, सुन्नत दी, अपना अमल दिया है, लिहाजा उसका मानना ज़रूरी है। अगर कोई तफरीक करता है कि कुरान से जो साबित होगा हम उसको मानेंगे, हदीस जो साबित होगा उसको नहीं मानेंगे, या हदीस का इनकार कर दे, तो इसी सूरत में ये क्या है, ये कुफ्र है। कुरान और हदीस के अंदर तफरीक नहीं की जाएगी, दोनों वही हैं, दोनों अल्लाह रब्बुल आलमीन नाजिल किया है, दोनों का सोर्स एक है, दोनों हुज्जत के लिहाज से, दलील और बुरहान के लिहाज से दोनों एक ही हैं, दोनों के अंदर कोई तफरीक नहीं की जाएगी, दोनों का मकाम मर्तबा एक ही है, कोई तफरीक नहीं की जाएगी दोनों के अंदर। कुरान से जो चीज़ साबित हो जाए जैसे उसका मानना ज़रूरी है, ऐसी हदीस से जो चीज़ साबित हो जाए उसका भी मानना ज़रूरी है। कुरान से जो चीज़ हुरमत साबित हो गई जिस तरीके से उससे दूरी अख्तियार करना ज़रूरी है, ऐसी हदीस से भी जो हुरमत साबित होगी उससे भी दूरी अख्तियार करना ज़रूरी है। दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, दोनों के दर्जे में कोई फ़र्क नहीं है। हम जो कहते हैं कुरान पहले और हदीस बाद में, ये सिर्फ तरतीब के लिहाज से, वरना हुज्जत और दलील के लिहाज से, दोनों पर अमल करने के लिहाज से, या दोनों के महफूज होने के लिहाज से, दोनों के हुज्जत और दलील होने के लिहाज से, ईमान लाने के लिहाज से कोई फ़र्क नहीं। फ़र्क किस में है, तरतीब के लिहाज से। तरतीब, पहले कुरान, दूसरे नंबर पर हदीस। और मैं इसकी मिसाल दिया करता हूँ आमतौर से, क्योंकि मिसाल से बातें ज़्यादा वाज़ेह होती हैं। जैसे माँ बाप हैं, कोई बाप है उसके दो तीन औलाद हैं, एक बड़ा है उसके बाद मंझला है, फिर चौथे नंबर पर कोई है, तीसरे नंबर पर कोई है, तो सब तरतीब के लिहाज से कोई बड़ा, कोई दरमियानी, कोई छोटा है, वरना औलाद होने की हिस्से से सबके सब बराबर है, दोनों को बराबर हिस्सा मिलेगा अपने बाप की विरासत में। दोनों के तमाम औलाद के अंदर कोई फ़र्क नहीं है, हत्ता कि अगर उसमें कोई लड़का ऐसा है जो फरमा बरदार है अपने माँ बाप का, और कोई लड़का ऐसा जो अपने माँ बाप का फरमा बरदार नहीं है, दोनों बाप के माल में वरासत के लिहाज से बराबर है। हत्ता कि अगर किसी ने अपनी बीवी को तलाक दे दिया और बीवी हमल से थी और उस आदमी का इंतकाल हो गया, और बच्चे की विलादत हमल, क्या नाम है, बाप की विलादत के बाद हुई,
वो बच्चा भी अपने बाप का वैसे ही वारिस होगा जैसे उसके बड़े भाई लोग वारिस होंगे, उनमें कोई फर्क नहीं होगा, अगरचे उसने अपने बाप की शक्ल नहीं देखी, अपने बाप का चेहरा नहीं देखा और बाप की वफात के बाद उसकी विलादत हुई, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सब दर्जे में बराबर है, विरासत में सब बराबर है, हुकूक के लिहाज से सब बराबर है, कोई तफरीक नहीं की जाएगी उनके अंदर, छोटे बड़े के अंदर। वही मामला यहां पर भी है कि किताब व सुन्नत के दरमियान तफरीक करना जहालत है, दलालत है, बर्बादी है, और ये सलफ सालहीन के अकीदे और मनहज पर चलने वाले लोगों का काम नहीं है ये। तो किताब व सुन्नत के अंदर तफरीक नहीं की जाएगी, दोनों अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से वही है। जैसे अल्लाह कुरान नाजिल किया ऐसे अल्लाह रब्बुल आलमीन हदीसों को भी नाजिल किया। अल्लाह ताला का फरमान है वमा यंतिकुनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू यूहा, आप अपनी ख्वाहिशात से बातें नहीं करते हैं, आप जो कुछ भी कहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से वही होती है। तो अल्लाह के रसूल की जो सुन्नतें वह भी वही हैं, वो भी मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह हैं, वो भी अल्लाह ने नाजिल किया है। ये तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का फजल और अल्लाह रब्बुल आलमीन का ने जैसा चाहा वैसा किया। कुछ बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर नाजिल फरमाई, कुछ बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हदीस के अंदर अपने नबी को बताई और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया हदीसों के जरिए। लिहाजा दोनों में तफरीक करना कि कुरान से जो हुक्म साबित होगा उसका दर्जा ऊंचा होगा और हदीस से जो साबित होगा उसका दर्जा नीचा होगा, यह कहना दलालत और गुमराही है। हदीस के लिए एक शर्त है कि हदीस सही होनी चाहिए, अगर हदीस सही है तो ऐसी सूरत में उससे जो मसला साबित हो गया उसका भी दर्जा और मकाम वही होगा जो कुरान से साबित हुआ है। दोनों अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल। आप देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है वमा काना लिलमुमिनि वला मुमिना इदा कदल्लाहु रसूलहु अमरा, जब अल्लाह जब मोमिन और मोमिन के लिए अख्तियार नहीं है, मोमिन और मोमिना औरत के लिए अख्तियार नहीं है कि जब अल्लाह और उसके रसूल किसी चीज़ का फैसला दे दें अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरहिम, ये कि उनको उस मामले को मानने में अख्तियार हो। वमन यअसिल्लाहु व रसूलह फ़कद ज़ल्ला ज़लालन बईदा, और जिसने अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की वो बड़ी गुमराही के अंदर जा गिरा। इस आयत का जो शान नुज़ूल है, जब आप शान नज़ूल पर ध्यान देंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि यह मसला अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान के अंदर नहीं बयान किया, ये हदीस का मसला था। क्या था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैनब बिनते जहश जो आपकी फूफी दाद बहन थी उनके पास जैद बिन हारिसा का पैगाम लेकर के गए शादी का, उनके घर वालों ने तरद्दुद किया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शायद करीमा को नाज़िल फरमाया। आप देखें कि हमारे नबी ने जो कहा था उसका जिक्र कुरान करीम के अंदर नहीं है, ये हमारे नबी का अपना फैसला था, जो हमारे नबी ने कहा था और शादी करने के लिए कुरान में इसका जिक्र आपको नहीं मिलेगा। फिर भी अल्लाह ने क्या फरमाया, किसी मोमिन और मोमिना औरत के लिए जायज़ नहीं है कि अल्लाह उसके रसूल जो फैसला दे दे उसको माने ना माने का अख्तियार। वो फैसला कुरान के अंदर नहीं जो हमारे नबी ने सुनाया था, यह हमारे नबी ने जो बात की थी ज़ैनब बिनते जहश के घर वालों से वो बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर कहीं नहीं बयान किया, कहीं नहीं बयान किया। तो इससे क्या मालूम हुआ कि जैसे अल्लाह ताला के फैसले को जो कुरान में है उसका मानना जरूरी है, ऐसे नबी के फैसले को भी जो हदीसों और सुन्नतों के अंदर है उसका भी मानना इंसान के लिए जरूरी है, उसका मानना जरूरी है। उनके अंदर तफरीक करना कतान जायज नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कोई तफरीक नहीं की, कहा कि अल्लाह और उसके रसूल ने जो फैसला किया दोनों का मानना जरूरी। और भी इंशाल्लाह बातें आगे आएंगी इसके ताल्लुक से। इस तरीके से बड़ी वाज़ह हदीस है मुक़दाब बिन मादी करब की, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, अला इन्नी उतीतुल किताब मिसलहु माहु, मैं जो किताब भी दिया गया कुरान भी दिया गया और उसके साथ साथ जैसी दूसरी चीज भी दी गई, उसके साथ साथ कुरान के साथ साथ उसी जैसी, मिसल का लफ्ज हमारे नबी ने इस्तेमाल किया, मिसल के माने होते बराबर हूबहू, कोई फर्क नहीं दोनों के अंदर। तो मैंने बताया कि कुरान और हदीस के अंदर नुज़ूल के एतबार से, वही होने के एतबार से, दोनों के महफूज होने के एतबार से, हुज्जत और दलील होने के एतबार से दोनों के अंदर और दर्जे के लिहाज से दोनों के अंदर कोई फ़र्क नहीं। जो हुक्म कुरान साबित हो जैसे उसका मानना ज़रूरी, ऐसे जो हुक्म अल्लाह के रसूल की हदीस साबित हो उसका भी मानना इंसान के लिए वाजिब और ज़रूरी है, दोनों के अंदर तफरीक नहीं की जाएगी। फिर हमारे नबी फरमाते हैं अलायुशी को रजुलुन शबान अलारिकत ही, ऐसा वक्त आने वाला है कि एक आदमी अपने तख्त पर आसूदा
होकर के बैठेगा और ये क्या कहेगा, अलैकुम बिहादर कुरान, तुम इस कुरान को लाजिम पकड़ो, फमा वजद तुम फीह मिन हलाल फहल्लू, इसमें जो हलाल पाओ उसको हलाल मानो, उमा वजद तुम फीह मिन हराम फहर्रमू, और इसमें जो हराम पाओ उसको तुम हराम मानो, अला ला यहल्लु लकुम लहमुल हमार अहली, आगाह हो जाओ तुम्हारे लिए घरेलू गधा का गोश्त खाना हलाल नहीं है। ये हमारे नबी ने इसको हराम करार दिया, हमारे नबी के पास अल्लाह रब्बुल आलमीन वही की, हमारे नबी ने उसको हराम करार दिया। वला कुल्लु ज़ी नाबिन मिन सिबा, और ना ही वो दरिंदे जो अपने जो दांत वाले हैं, दांत वाले जो दरिंदे हैं जो दांत से शिकार करते हैं, दांत वाले हैं उन दरिंदों का खाना भी तुम्हारे लिए हलाल नहीं है। ये अबू दाऊद की रवायत है और सही रवायत इमाम अल-अल्बानी इसको सही करार दिया। इस आयत करीमा से क्या मालूम हुआ कि हमारे नबी ने कुछ चीज़ें हराम की हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको वही के ज़रिए बताया, हमारे नबी ने हलाल किया। अल्लाह ने कुछ चीज़ें कुरान के अंदर हलाल और हराम की हैं, हमारे नबी ने कुछ चीज़ें हदीसों के अंदर हलाल और हराम की हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से वही आई, तब आपने उन चीज़ों को हलाल या हराम करार दिया। तो जैसे कुरान से जो चीज़ हलाल है उसका दर्जा है, उसी तरीके से हदीस से जो चीज़ हलाल है उसका दर्जा भी वही होगा। अब आप देखें घरेलू गधा खाना वैसी हराम है जैसे सूअर का खाना हराम है, जैसे कुत्ते का खाना हराम है। दरिंदों, वो दरिंदे जो दांत से शिकार करते हैं और दांत वाले होते दरिंदे, उन दरिंदों को खाना वैसी हराम है जैसे क्या नाम है वो जानवर जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर हराम करार दिया है, उनका खाना हराम। दोनों के अंदर कोई तफरीक नहीं की जाएगी। मिसल हमारे नबी ने फरमाया दोनों कुरान भी जैसे है वैसे हदीस भी है, दोनों में तफरीक नहीं की जाएगी। हाँ कुछ चीज़ों में फ़र्क है, कुछ चीज़ों में है फ़र्क, लेकिन हुक्म के लिहाज से और मानने के लिहाज से कोई फ़र्क नहीं है। जैसे कुरान मौजज़ा है, कुरान के अल्फाज अल्लाह की तरफ से हैं, हदीसों के अल्फाज हमारे नबी की तरफ से हैं, हदीस मौजज़ा नहीं है। इस तरीके से कुरान के अल्फाज क़यामत से पहले अल्लाह की तरफ उठा लिए जाएंगे जबकि हदीस नहीं उठाई जाएगी। तो इस तरह के फ़ुरूक हैं दोनों के अंदर, लेकिन हुक्म के लिहाज से, अमल के लिहाज से, हुज्जत के लिहाज से दोनों के अंदर कोई फ़र्क नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हमारे नबी ने हदीसों के अंदर हराम करार दिया, वो चीज़ कुरान करीम के अंदर आपको नहीं मिलेगी, हदीसों के अंदर वो चीज़ें मिलेंगी। वक्त नहीं कि सारी बातें मैं आप लोगों के सामने बयान करूँ। अब आप देखें यहीं पर दो चीज़ें हमारे नबी ने फरमाई, घरेलू गधा कुरान के अंदर आपको जिक्र नहीं मिलेगा। इस तरीके से आप देखें कि हमारे नबी ने हदीसों के अंदर बहुत सारी चीज़ें बयान की जो कुरान के अंदर नहीं बयान किया गया। आप देखें कि हमारे नबी ने फरमाया कि अगर किसी आदमी ने किसी औरत से शादी किया है और तो उसकी जो क्या नाम है खाला है या उसकी फूफी उसके साथ एक वक्त में निकाह नहीं कर सकता, ये कुरान करीम के अंदर नहीं बयान किया गया है। इस तरीके से आप देखें दादी वारिस होती है, कुरान करीम के अंदर नहीं बयान किया गया, हमारे नबी ने उसको बयान फरमाया। इस तरीके से चिड़िया जो अपने पंजे से शिकार करती है उसका खाना हराम है शरीयत के अंदर, कुरान करीम उसको नहीं बयान किया गया। यह हदीस के अंदर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बयान किया। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं आप देखेंगे। आप देखिए कुरान करीम के अंदर जो है नमाज इस्तिस्का का जिक्र नहीं मिलेगा, नमाज कुसूम का जिक्र आपको नहीं मिलेगा, हमारे नबी ने उसको बयान किया, वो भी सुन्नत है, वो भी मसनून है नमाज पढ़ना उसका। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी जो हदीसों के अंदर बयान किया गया है। तो किताब व सुन्नत के अंदर तफरीक नहीं की जाएगी, नहीं तफरीक की जाएगी, बल्कि किताब व सुन्नत को से जो भी हुक्म साबित होगा उनका मानना सब के लिए वाजिब और ज़रूरी होगा। पांचवी चीज़ यह है कि किताब व सुन्नत को सलफ सालेहीन के फहम के मुताबिक समझना, ये बहुत अहम चीज़ है। हर मुसलमान जो भी हैं, चाहे वो खवारिज हों, रवाफिज हों, कबर परस्त हों, सूफिया हों, जो भी हों, सब कहते हैं हम कुरान हदीस को मानते हैं। कोई नहीं कहता कि हम कुरान हदीस को नहीं मानते, क्योंकि अगर वो कह देंगे कि हम इसको नहीं मानते तो काफिर हो जाएंगे, सही रास्ते से भटक जाएंगे। लेकिन तो क्यों कहते हैं वो, सब ये कहते हैं कुरान हदीस को मानते हैं, लेकिन जो हमारे दरमियान और उनके दरमियान जो वजह तफरीक है वो ये है कि वो किताब व सुन्नत को सलफ सालेहीन के फहम के मुताबिक नहीं समझते। सहम के फहम के सलफ सालेहीन के फहम के मुताबिक किताब व सुन्नत का समझना ज़रूरी है, ये भी एक उसूल है और अहम उसूल है। यही से फ़र्क समझ में आता है कि कौन सच्चा मुसलमान है कौन सच्चा मुसलमान नहीं है। जो किताब व सुन्नत को सलफ सालेहीन के फहम के मुताबिक ना समझे वो समझ लीजिए सही रास्ते पर नहीं है, गुमराह बंदा है, गुमराह शख्स है वो।
क्योंकि ज़रूरी है किताब सुन्नत को सलफ सालहीन के फहम के मुताबिक समझना। और मैंने इससे पहले जो दर्स हुआ था उसमें तफसीर के साथ जब ये मौजू मैंने छेड़ा था कि मनहज सलफ ही क्यों, वहाँ पर यह बात मैंने बड़ी तफसील के साथ बयान की थी। तो यहाँ दो चीज़ें मेरे भाइयों, एक तो यह है कि मजदर तलक्की का मतलब ये होता है कि आप दीन कहाँ से लेंगे, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है मजदर तलक्की में कि किताब व सुन्नत से लिया जाएगा, इजमा और क़यास से लिया जाएगा, कोई फ़र्क इसके मतलब कोई इसके अंदर इख्तलाफ नहीं है। लेकिन इख्तलाफ कैसे है कि किताब मनहज तलक्की ये जो मजदर हैं उनसे कैसे समझा जाएगा, ये सबसे बड़ी बात है। तो दीन किससे और कैसे लेना है, दीन को कैसे समझना है, कुरान और हदीस जो मस्दर हैं हुज्जत हैं उनको कैसे समझना है, ये असल मसला है। आखिर इनको किताब और सुन्नत को समझने का कोई ज़रिया तो होगा, कोई मेयार तो होगा, कैसे उनको समझेंगे? क्या हम जो तंजीमी लिटरेचर्स हैं उनसे समझेंगे, या मार्केट में बिकने वाली किताबें उनसे समझेंगे, या जलसे और प्रोग्रामों से समझेंगे, या इस तरीके से अदीबों से और शोरा समझेंगे, या उन लोगों से समझेंगे जो जो है सोशल मीडिया के ज़रिए से और इस तरीके से यानी व्हाट्सएप है और फेसबुक है और यूट्यूब है उसके ज़रिए से, क्या हम इसको समझेंगे, कैसे समझेंगे? या हर नमाजी से हर मुसलमान से जा करके हम किताब व सुन्नत को समझेंगे? ऐसा नहीं है। तो किताब व सुन्नत ये मस्दर हैं, लेकिन उनका उनको समझा कैसे जाएगा, ये बहुत बुनियादी बात है। और इसमें किताब व सुन्नत को सलफ सालहीन के अकीदे और उनके नहज के मुताबिक हम समझेंगे, तभी जा कर के इंसान सही मानो मुसलमान और मोमिन होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया व तब सबील मन अनाब इलैया, जिन्होंने हमारे तब इनाबत की रुजू किया उनके रास्ते को अपनाइए, उनके मुताबिक किताब व सुन्नत पर अमल कीजिए, उनकी इतबा और पैरवी कीजिए। लिहाजा जो सलफ सालहीन हैं उनकी इतबा करना हमारे लिए ज़रूरी है, और उनके फहम के मुताबिक किताब व सुन्नत को समझना हमारे लिए ज़रूरी, क्योंकि वो सबके सब किताब व सुन्नत को समझे और उस पर उन्होंने अमल किया तभी अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके लिए जन्नत का वादा फरमाया, तभी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको हमारे लिए मशले राह करार दिया, तभी अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके रास्ते को हमारे लिए अमल करने के लिए वाजिब और ज़रूरी करार दिया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जिनके रास्ते को छोड़ देगा वो गुमराह हो जाएगा, जहन्नम के अंदर चला जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो गया। इसलिए उनके रास्ते को अपनाना और उनके फहम के मुताबिक समझना ज़रूरी है, वाजिब है। अगर कोई उनके फहम के मुताबिक किताब व सुन्नत को नहीं समझेगा वो गुमराह हो जाएगा। मैं एक मिसाल देता हूँ, मिसाल आप देखें, मिसाल ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे साथ हुआ, माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहाँ कहीं भी हो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे साथ है। यहाँ पर मैयत का माना और मतलब क्या है? जो अहले सुन्नत वल जमात और सही रास्ते से भटके हुए हैं वो लोग क्या कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात हर जगह है, सबके साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अब इसी आयत को आप सलफ सालहीन सहाबा ताबईन तबे ताबईन और जिनके नक्शे कदम पर जिन्होंने पैरवी की उन पर अगर आप पेश करेंगे तो उन्होंने इसका मतलब क्या समझा? उन्होंने इसका मतलब ये समझा कि अल्लाह ताला की ज़ात अर्श पर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इल्म हर जगह। इमाम अबू हनीफा ने, इमाम अहमद बिन हंबल ने, और इस पर इजमा है तमाम सहाबा ताबईन तबे ताबईन और उसके बाद के जो हमारे सलफ हैं सब के इस बात पर इजमा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात आसमान पर है, अर्श पर हर जगह नहीं है। अब देखिए उन्होंने सहाबा के फहम को छोड़ दिया, सलफ सालहीन के फहम को छोड़ दिया, गुमराह हो गए। तो किताब व सुन्नत को सलफ सालहीन के मनहज और अकीदे के मुताबिक समझना है, अपनी फहम के मुताबिक नहीं समझना है कि हम जो चाहें उसका माना बयान कर दे। नहीं, सहाबा ने कैसे समझा इसका माना? क्या उन्होंने इस आयत की तलावत नहीं की? उन्होंने शायद का माना समझा, इसके मुताबिक अमल भी किया। वो समझते थे कि अल्लाह की ज़ात अर्श पर है और किताब व सुन्नत के अंदर और इस तरीके से इजमा और कयास और सारी दलीलों को मिला लिया जाए तो इमाम इब्न तैमिया ने बयान किया कि 1000 से ज़्यादा दलीलें इस बात की कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर है। इमाम मुनीफा कहा करते थे रहमतुल्लाह अलैह, अगर कोई माने कि अल्लाह अर्श पर है लेकिन ये ना माने कि अल्लाह की अर्श कहाँ है वो भी मुसलमान नहीं। उनसे पूछा गया कि वो आयतें जिनमें अल्लाह ने बयान किया कि अल्लाह तुम्हारे साथ है, कहा मतलब यह है कि अल्लाह तुम्हारे साथ इल्म से है, अल्लाह की ज़ात ऊपर है। इमाम अहमद बिन हंबल से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि तमाम आयतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी शुरुआत इल्म से की है, या तो शुरुआत इल्म से किया या अख्तिताम इल्म पर किया, मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला इल्म से तुम्हारे साथ है, वरना अल्लाह ताला की ज़ात अर्श पर है। मैंने एक मिसाल दी है,
ये काफ़ी है समझने के लिए कि किताब व सुन्नत को सलफ सालेहीन के फहम के मुताबिक समझा जाएगा। अगर उनके फहम को छोड़ देंगे तो इंसान गुमराह हो जाएगा। इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं, हमारे पास उसूल यह है, अत्तमस्सुक बिमा काना अलैहि असहाबु रसूलिल्लाह, कि जिस पर सहाबा थे उसको मजबूती से थाम ले, वल इख्तदाउ बिहिम, और उनकी इख्तदा करें, उनकी तबाह करें, वह तरकुल बिदा, और बिदात को छोड़ दिया जाए। तो ये बहुत बड़ा उसूल है कि जो हमारे दरमियान और अहले बिदात, अहले खुराफात, और जो अहले बातिल हैं, अहले ज़ैग व ज़लाल हैं, उनके दरमियान तफरीक होती है, और वजह इम्तियाज़ है कि हम किताब व सुन्नत को सलफ सालेहीन के फहम के मुताबिक समझते हैं। अगर कोई किताब व सुन्नत को सलफ सालेहीन के फहम के मुताबिक ना समझे, वह गुमराह है, सही रास्ते से भटका हुआ गुमराह है, और ऐसे आदमी के लिए दलालत और गुमराही है। लिहाजा ये बहुत अहम उसूल है, और ऐसा उसूल है जो हमारे दरमियान और दूसरों के दरमियान तफरीक करता है, लिहाजा इसको मानना हमारे लिए ज़रूरी है। आज यहीं पर अपनी बात ख़त्म करते हैं, इंशाल्लाह आने वाले दुरुस में बाकी बातों को हम बयान करेंगे। अल्लाह ताला हमें उसूल पर अमल करने की तौफीक दे। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व अलैहि व सहाबिह अजमईन व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।